बहुत बहुत धन्यवाद। ये कार्यक्रम के जो संचालन कर रहे हैं संचालन महोदय और कार्यक्रम के जो अध्यक्षता कर रहे हैं अध्यक्ष महोदय, ये मंच महान, ये मंच में उपस्थित हमारे महिला दीदी, हमारे आदरणीय तमाम अभिभावकगण, क्रांतिकारी युवा साथी और विभिन्न गांव विभिन्न क्षेत्र से चलकर आए हैं। हमारे जत्ते माई बहन, काका काकी, जेठा जेठी, तमाम लोग, पत्रकार बंधु, सबके हम अपन बटे से क्रांतिकारी झारखंडी भूल जहार कराइए। और आज महिला दिवस के बहुत बहुत बधाई दिए जाए। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है। साथी, चूंकि हमारा आवे से पहले कभी तबीयत भी खराब है, हमारा आवे से पहले हम युवा साथी सबके देखिए मोटरसाइकिल का हमने के स्वागत करके लाने, तो एक से ही प्रतीत हो रहा है, एक से ही साबित हो रहा है कि झारखंड के गली गली के युवा, गली गली के क्रांतिकारी झारखंडी युवा जा चुका है। बल दिए के काम हम नहीं कर रहे। झारखंड के तमाम हमारा अभिभावकों से हम सबसे विनम्र निवेदन करिए, पत्रकार बंधु सबसे, पत्रकार मित्र सबसे, कि हमने के आवाज के दादा तो पूरे झारखंड में पहुंचने के काम कर। चूंकि जमीन हमारे लगे दादा, लड़ाई का कहीं समाप्त नहीं मिला। हम रांची में आइए, 2-4 दिन पहले लौट रहा थी कि भाषा तो आप लोगों को दे दिया गया, आप लोग तो जीत गए। हमने कहा कि हमारी जीत अधूरी है और तब तक अधूरी रहेगी जब तक हमें 1932 तक हथियार नहीं मिल जाता। लड़ाई हमारा है और ये लड़ाई कोई नई लड़ाई नहीं है दादा। मैं इस मंच के माध्यम से तमाम लोगों को इस बात को बता देना चाहता हूँ कि ये लड़ाई हमारे पूर्वजों ने लड़ा था और आज हम फिर से इस लड़ाई का उन्मूलन कर चुके हैं। धनबाद 192 के प्रतीक रहा है। विनोद बाबू ने इस जमीन के लिए जो अपने आप को बलिदान दिया है, हमारे तिलका मांझी ने भी बलिदान दिया है, सेठ भिखारी ने भी बलिदान दिया है। ये हम लोग उनके वंशज हैं। हमें हिंदू मुस्लिम के बंटवारे से बांटा जाता है, हिंदू मुस्लिम के निगाह से देखा जाता है, लेकिन हम लोग झारखंडी हैं। कुछ दिन पहले हमारा आप लोग एक स्टेटमेंट देखे होंगे, जयराम बाबू भी साथ में थे। हमने पुरजोर विरोध किया कि उर्दू हमारा क्षेत्रीय भाषा नहीं है, हम माटी की लड़ाई लड़ते हैं, हमारे लड़ाई से आप हमें भड़काने का प्रयास मत कीजिए महोदय। क्योंकि झारखंड के युवा, झारखंड के क्रांतिकारी युवा, हमारी महिलाएं, हमारी दीदी, हमारी माताएं बहुत वर्षों बाद आ चुकी है। इन्हें कमजोर करने का प्रयास ना करें। आप इन्हें कमजोर करने का अगर प्रयास करेंगे तो हम इसका मुख्तोर जवाब देंगे। हमें उर्दू नहीं चाहिए, हमें 32 चाहिए। आप 32 देने का काम करें, हम 32 लेने का काम करेंगे। अगर आप 32 देने का काम नहीं करेंगे तो हम लड़ाकू विमान है, हम लड़ने जानते हैं। हमारा इतिहास भी पढ़ लीजिएगा कि हमारे पूर्वजों ने अपने खून को देने का काम किया है। अगर कोई मानसिकता रखता हो, अगर ऐसी सोच कोई रखता हो कि झारखंड हमें खैरात में मिला है, तो मैं यहाँ से खुला चुनौती देना चाहूंगा कि दादा हमें खैरात नहीं मिला है, हमें कोई झारखंड भीख में नहीं मिला है। हमें झारखंड हमारे पूर्वजों ने लड़ कर लिया है, हमारे पूर्वजों ने अपना बलिदान देकर झारखंड को मिला है। झारखंड के लिए हमारे वीरों ने अपने आप को इस माटी में कुर्बान कर दिया है। अगर कोई ऐसी धारणा रखता हो, अगर कोई ऐसी सोच रखता हो कि ये झारखंड हमें खैरात में मिला है, तो उन लोगों का गलत फहमी है, उन लोगों का सोच गलत है। झारखंड हमारे वीरों ने शहादत दिया है, कोयला हमारा है दादा, लेकिन हमें अफसोस लगता है कि यहाँ बाहरी लोग इतना कोयला बेच रहा है कि हमारे लोगों को लेबर बना दिया है। हम लेबर नहीं बनेंगे, हमें मालिकाना हक चाहिए। हमारा जमीन उचितपुर में गया है, हम मोहलीडी से संबंध रखते हैं, हमारा 9 एकड़ जमीन गया है, लेकिन आउटसोर्सिंग कंपनियां हमारा शोषण कर रहा है। लेकिन ये उनको साबित कर देंगे कि जमीन हमारा है, हथियार हमारा है, कोयला हमारा है, तो शासन भी यहाँ की नौजवान करेगा। इस बात की इसलिए आपको घबराने की आवश्यकता
होता नहीं है। जयराम बाबू यहाँ से आया है, हमेशा इतिहास रहा है कि हमेशा अगर कोई चिंगारी लगाने का काम करता है तो झारखंड के लोग, हम लोग ज्यादा दयालु होते हैं, लेकिन दयालु के साथ साथ हम लोग लड़ना भी जानते हैं। अगर हम लोगों को कोई बोका समझ रहा है बाहर के लोग तो उनको जवाब देंगे। मैं देख रहा था कल फेसबुक के माध्यम से कोई कैलाश यादव है, हमको जानते नहीं है, लेकिन उनको खुला चुनौती देंगे। हर से भी बहुत सारे लोग उछल रहे थे, लेकिन उसका उछलना हम लोग दिखला दिए सड़क पर आकर। अगर तुम उछलोगे तो तुम्हारे उछलना बंद कर देंगे। तुम जो नेता लेकर आया था ना, वही नेता लेकर तुम्हें तुम्हारा देश पहुंचा देंगे, तुम्हें तुम्हारा स्वदेश पहुंचा देंगे। हम झारखंडी को छोड़ने का प्रयास मत करिएगा। हम झारखंडी क्रांतिकारी होते हैं, हम मोहब्बत करना जानते हैं तो लड़ना भी जानते हैं। अफसोस की बात कहना पड़ता है दोस्त, समय कम है, फिर आपसे कभी मिलेंगे तो अपने बात को रखेंगे। हमें अफसोस लगता है कि केरला से अगर कोई लड़की और कोई माँ और बहने अपने पड़ोसी राज्यों में जाती है ना, तो उन्हें सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है, सम्मान की नजरों से देखा जाता है। अगर वो जाती है तो कोई नर्स बनकर जाती है, कोई शिक्षिका बनकर जाती है, लेकिन हमारे देश, हमारे प्रदेश, हमारे झारखंड की बेटियां, हमारी झारखंड की महिलाएं अगर पलायन करती है, अगर दूसरा राज्यों में जाती है, तो अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि किसी घर की दाई बनकर जाती है, कहीं की नौकरानी बनकर जाती है। इस दिन के लिए हम लोगों ने राज्य का विभाजन नहीं किया था, इस दिन के लिए हम लोगों ने, हमारे पूर्वजों ने लड़ाई नहीं लड़ा था। समय आ गया है दोस्तों, क्रांति लाइए और डरने की आवश्यकता नहीं है। पूरा झारखंड एक प्लेटफॉर्म पर आएगा, इस बात का हम वादा आपको करते हैं। कोई राजनीतिक पार्टी नहीं चलेगी, माटी का बात जो करेगा इसी पार्टी चलेगी। माटी के लिए अगर रिजवान को भी अपना बलिदान देना पड़ेगा तो सबसे पहले पंक्ति में हम खड़ा रहेंगे, इस बात का आश्वस्त करते हैं। हमारा अपराध क्या है? हमारा अपराध यह है कि हमने झारखंड को जगाने का एक काम किया है, झारखंड में लोन लगाने का काम किया है, झारखंड में हमने चिंगारी लगाने का काम किया है। क्या यही अपराध है हमारा? अगर ये अपराध है तो गली गली, गांव गांव, गांव का बच्चा बच्चा अपराधी कहलाएगा। श्रीमान आप